मैं अंकिता और आप देख रहे हैं फास्ट न्यूज प्लस। आइए जाने आज के मौसम का हाल। उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में आज भारी बारिश के आसार। 17 जुलाई तक जारी रहेगा यह सिलसिला। मौसम विभाग ने बुधवार को उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में भारी बारिश होने के आसार जताए हैं। कई जगहों पर गरज चमक के साथ बौछारें भी पड़ सकती हैं। प्रदेश में 17 जुलाई तक सामान्य बारिश का सिलसिला जारी रह सकता है। सोमवार की शाम से मंगलवार की सुबह के बीच प्रदेश के पूर्वी हिस्सों में मानसून सामान्य रहा। कहीं हल्की से सामान्य तो कहीं भारी बारिश हुई। पश्चिमी यूपी के कुछ हिस्सों में सामान्य बारिश हुई तो कहीं गरज चमक के साथ बौछारें भी पड़ी। लखनऊ और आसपास के इलाकों में सोमवार की रात भारी बारिश हुई। पूरा दिन इस क्षेत्र में बदली छाई रही।